हमें हिचकी क्यों आती है? हिचकी एक अजीब सी आवाज़ है जो आपके मुंह से बिना किसी चेतावनी के निकल जाती है। बट हैव यू एवर वंडर वेयर डज इट कम फ्रॉम? जब आप हवा अंदर लेते हैं तो आपका डायफ्राम नीचे खिंचता है और जब आप हवा अंदर छोड़ते हैं तो आपका डायफ्राम शिथिल हो जाता है और वापस ऊपर चला जाता है। एंड देन द एयर लीव्स योर नोज एंड योर माउथ। अगर कुछ आपके डायफ्राम को परेशान करता है तो दिस कैन स्पैज़म फोर्सिंग यू टू सक एयर डायरेक्टली इनटू योर थ्रोट। यह वॉइस बॉक्स से टकरा सकता है और फिर वोकल कॉर्ड बंद हो जाता है एंड देन it causes this sound.